सर्दियों का मौसम आ गया है। अगर आप भी कोई अच्छा सा हीटर ढूंढ रहे हैं तो मैं बताता हूँ। बेसिकली होते हैं तीन टाइप के हीटर। एक होता है रेडिएंट हीटर, क्वार्ट्ज हीटर और इसको हेलोजन हीटर भी कहते हैं, और दूसरा होता है फैन हीटर, और तीसरा होता है ऑयल हीटर। सो इन तीनों के अलग अलग बेनिफिट्स हैं। सो इन तीनों में से आपको जो अच्छा लगे आप वो ले लेना। मुझे लगता है फैन हीटर सबसे अच्छा, क्योंकि ये इलेक्ट्रिसिटी भी कम कंज्यूम करता है और ये कमरे को भी अच्छा खासा गर्म कर देता है। सो आपको जो बेहतर लगे आप वो ले सकते हैं, आपकी मर्जी।